है दोस्तों, कैसे आप लोग की आशा करता हूँ फ्लूक बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देखिए समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास रेडमी का 10 प्राइम डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी रेडमी का 10 प्राइम डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, कैसे चेक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस प्रो को 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट कर पे देने की कोशिश करता हूँ। गैस यहाँ पर आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है कि भाई अपनी मोबाइल को जब से अपडेट किया था स्पीकर में साउंड है ऑटोमेटिक रुक गया है या कम हो गया है। हालांकि आपके डिवाइस में अपडेट आना काफ़ी टाइम पहले से ही बंद हो चुके हैं, बट किसी भाई का सवाल हो सकता है कम हो गया है, या किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिस वजह से साउंड कम हो रहा है, कैसे ठीक करें। किसी भाई का सवाल हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें पानी को। कोई भी सवाल हो आपके डिवाइस में स्पीकर रिगार्डिंग, आपको इस वीडियो को छोटा सा वीडियो एंड तक वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जब कुछ टिप्स एंड सेटिंग बताऊँ सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है और आपके डिवाइस का स्पीकर प्रॉब्लम 100% है फिक्स हो जाएगी। चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको करना क्या है, आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग में। जैसे कि यहाँ पर सेटिंग में आओगे, किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई अपनी मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे डिवाइस से स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है। वैसे यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, रेडमी के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आया था जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। बट एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आपको लगता है स्पीकर साउंड कम हो चुका है अपडेट आने के बाद या कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, तो वैसे तो आपके डिवाइस में अपडेट आना काफ़ी टाइम पहले बंद हो चुके हैं। आपको करना क्या है, पार्ट फोन पर क्लिक करना है, जो आपके डिवाइस में अपडेट चला है उसे आपको री अपडेट पे लगा देना है। आपका डिवाइस एक बार फिर से ऑप्टिमाइज हो जाएगा, कोई इशू होगा फिक्स हो जाएगा। सबसे पहली बात, ठीक है, स्पीकर रिगार्डिंग। देन आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है एडसेल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पर एसबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देंगे, जनरल, विजन, हियरिंग, फिजिकल। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हियरिंग वाले पे। जैसे आप हियरिंग वाले पे ऑप्शन पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपका ऑडियो बैलेंस आएगा, तो आपको चेक करना है ये लेफ्ट की साइड है किधर है या राइट की साइड है। ठीक है, किधर भी हो आपको इसे बीच बीच में डिफॉल्ट पे लगा देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा, सबसे पहली बात। दूसरी बात, किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है। अगर आपको लगता है आपका बीचों बीच में लगा है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको इसे एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना, मतलब एक बार जाकर हिला देना और बीचों बीच में लगा देना। ठीक है, अगर आपका बीचों बीच में है फिर भी प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन आपको आना बैक। अब किसी भाई का सवाल है स्पीकर में पानी वगैरह भर चुका है, तो बेस्ट आपको एक ऑप्शन आता है क्लियर स्पीकर, बट आपको यहाँ पर ट्राई नहीं करना, आपको करना है एक अपने डाटा को ऑन करना है और गूगल पे जाना है। ठीक है, और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही। ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आएगा जो कि यहाँ पर देखते हो ये बॉक्स से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, एक बॉक्स सा। हालांकि यहाँ पर ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं, आपको ऐड आ सकते हैं थोड़ी देर में, क्योंकि देख सकते हो ऐड आ गए, क्योंकि ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, आपको कोई पैसा या चार्ज नहीं देना। बट आपको ध्यान किस पे देना, ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, क्लिक और टैप द बटन एवो एक्टिवेट ब्लोअर, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी पानी डस्ट वगैरह कुछ भी भरा हो आपके स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं एक बार। तो देखा गाइस, यहाँ पर ऐसे आपको क्लिक करना है, काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी वो निकाल कर फेंक देगा। पता नहीं आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मुझे नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है। बट आप ऐसे ही ट्राई करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी हो जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा था या नहीं रहा था, रुका हुआ था, वो आने लगेगा। इसमें से स्पीकर में से पानी भी निकाल कर फेंक देगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, कोई सवाल है आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।